क्या आप खांसी से परेशान हैं? तो जाने कुछ ऐसे असरदार घरेलू नुस्खे जो आपको तुरंत राहत देंगे। नुस्खा नंबर 1, काली मिर्च और शहद। 1 चम्मच पिसी हुई काली मिर्च को 1 चम्मच शहद के साथ मिलाएं और उसे आपको लेना है। यह खांसी में बहुत जल्दी आराम देगा। नुस्खा नंबर 2, तुलसी और अदरक का काढ़ा। तुलसी की पत्तियां अदरक और पानी में उबालें। इन दिनों में इसे 2 बार पिएं। नुस्खा नंबर 3, गर्म पानी में नींबू का रस मिला करके लें। यह आपके गले की हर प्रकार की बीमारी से आपको राहत दिलाएगा। नुस्खा नंबर 4, अदरक का रस और शहद। अदरक को निचोड़ करके उसका रस निकाल लें और शहद के साथ मिलाकर आप इसे लें और सुबह से आपको खाली पेट लेना है। यह गले की सूजन को कम कर देगा।